ने उनको ट्रांसफ़र किया। आधी जांच में कौन किसी अफसर को उसमें से हटाता है जांच में से। सरकार अगर आपकी बात बाई चांस नहीं सुनती तो आप अगला कदम कुछ उठाने वाले हैं? जी, हम हमारे नेता के साथ बड़ा आंदोलन करेंगे और ये आवाज़ हम प्रत्येक छात्रों के साथ पहुंचाना चाहते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा हो और सरकार के कानों में हमारी ये आवाज़ पहुंचे। जब हमने 7 तारीख को ज्ञापन दिया था उस टाइम दोनों का मेंशन किया था, तो ये कि डिग्री का ही क्यों आउट किया, क्योंकि ये हमारे बोर्ड ने हम छात्रों को डिवाइड करने के लिए किया है। तो मैं अनुरोध करता हूँ कि हमारा डिप्लोमा का भी पेपर रद्द हो। जब एसओजी जाँच हुई थी हमारी तो उन्होंने उस टाइम बोला था कि पेपर प्रिंट प्रेस से ही आउट हुआ है, तो उन्होंने फिर हमारे को अलग क्यों किया। इसलिए मांग यही है कि हमारा जेईई डिप्लोमा का पेपर भी रद्द करो। आपने किसी मंत्री से बात करने की कोशिश की? जी, हम आपने किसी मंत्री जी से बात करने की कोशिश की? हाँ जी, हमने काफ़ी सारे मंत्रियों से बात करने की कोशिश की और हमने ज्ञापन भी दिया था चाहते कि सबसे पहले मैं नाम साथ में नहीं कर पाऊँगा क्योंकि सब नहीं, नाम बता दीजिए। आप मुझे नाम बता सकते हैं मुझे? जी बिल्कुल। हम राजेंद्र राठौड़ जी के पास हम गए थे तो उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि मैं आपके साथ अन्याय हो रहा है मुझे पता है। जैसे कि उन्होंने डिग्री वाला पेपर सरकार ने रद्द किया था तो उनको ठोस सबूत मानते हुए उनको पता है कि इसमें धोखेबाजी हुई है आप लोगों के साथ में। तो मैं आपकी आवाज़ ज़रूर सरकार तक पहुंचाऊंगा और सबसे पहले मैं आपका आवाज़ वालों का धन्यवाद कहना चाहूँगा कि आप हमारे साथ में हर कदम पर साथ में खड़े हुए हो और आप हमारी आवाज़ पहुँचा रहे हो। और फिर दूसरी बात, जैसे कि अभी आपको पता होगा कि हमारे विपक्ष में एक आंसर को निकालने वाले दूसरा गिरोह खड़ा हो चुका है। तो मैं आप मीडिया के माध्यम से उनसे एक संदेश देना चाहूँगा और पूछना भी चाहूँगा कि जब आप उन्होंने कहा था कि हम 4-5 साल से बेरोजगार हैं, जनता हमने मेहनत की और पढ़ाई की, उसके बाद हमने हमारे आंसर की निकाली थी। तो मैं उनसे पूछना चाहूँगा और कहना चाहूँगा कि जब आप भाई 4-5 साल बेरोजगारी का दिन देख सकते हो और आप 5 साल इंतज़ार कर सकते हो, तो 4-5 साल मतलब जैसे लमसम में मेरे हिसाब से शायद 1500 दिन आसपास हो गए। जब आप 1500 दिन बेरोजगारी के दिन देख सकते हैं तो भाई जब हम बेरोजगारों की एक मांग है कि एसओजी जांच होनी चाहिए, तो फिर आपको क्या दिक्कत है भाई 15 दिन में? जैसे मान ले 10 दिन लग जाते हैं, 15 दिन लग जाते हैं। आपको क्या लगता है कब तक एसओजी की जांच आ जाएगी? बिल्कुल, जब तक कि अभी एक तो सबसे बड़ी बात हमारी एसओजी की जांच बहुत जल्द आने की हमें उम्मीद थी। जो विजय सहरा जी है उन्होंने हमें भरोसा भी दिलाया था कि आपकी जल्दी से जल्दी हम इन्वेस्टिगेट करके आपको न्याय दिला के रहेंगे, पर सरकार की गड़बड़ी अचानक सरकार का